ओके, तो हेलो हाय नमस्ते आदाब फ्रेंड्स, मैं हूँ लुब्धक और लुब्धक वर्कशॉप में आपका स्वागत है। आज ये हेडफोन आया है, ब्लूटूथ हेडफोन, तो बूट कंपनी का है ये। तो ये है बूट रॉक्स 400 का, ठीक है। तो इसमें फॉल्ट है, एक साइड का स्पीकर काम नहीं कर रहा है, मतलब स्पीकर ख़राब है ये नहीं कह सकता विदाउट खोले, मतलब खोले बिना। तो इसको खोलना पड़ेगा पहले। तो खोलने के टाइम मैं बता दूंगा कौन सा टूल्स चाहिए इसको ओपन करने के लिए, मतलब खोलने के लिए और असेंबलिंग करने के लिए। तो पहले इसको खोलेंगे और उसके पहले मैं इसको बता देता हूँ इसका फीचर्स क्या क्या है इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इसका जो बटन है, यहाँ पे बीच का जो बटन है ये प्ले पॉज करने के लिए सॉन्ग्स को, और पावर का बटन भी यही है, ठीक है। और ये आगे पीछे करने के लिए सॉन्ग्स को, ठीक है। ये है चार्जिंग का, और ये लास्ट वाला जो है ये ऑक्स का है। तो ये किस वाला काम करता है, कौन सा ऑक्स का है, वो खोलने के बाद ही पता चलेगा, क्योंकि बहुत सारे काम होता है ऑक्स का, ठीक है। तो अभी मैं इसका जो फॉल्ट है वो मैं दिखा देता हूँ। इसमें गाना प्ले करके मैं दिखाऊंगा। तो यहाँ पे मैं गाना को प्ले कर चुका हूँ। अभी यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे साउंड थोड़ा कम आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखिए, ठीक है, यहाँ पे देखिए आप, साउंड थोड़ा कम है, लेकिन ये दूसरे वाले में ये देखिए। अभी मैं हाथ रख के भी दिखा देता हूँ आपको। ठीक है, आपको पता चल रहा है यहाँ पे, मतलब ये वाला जो है यहाँ पे साउंड नहीं आ रहा है, ठीक है। तो अभी मैं साउंड को ऑफ कर दिया, मतलब म्यूज़िक ऑफ कर दिया। अभी इसको खोलना है, तो चलिए इसको मैं ओपन करूँगा। पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा, एक एक पार्ट बाय पार्ट मैं ओपन करूँगा और बता दूँगा कौन सा पार्ट में क्या क्या फॉल्ट आता है, ठीक है। तो फिर चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, चलिए। तो सबसे पहला काम है, इसका जो क्वेश्चन है, इसको एयर क्वेश्चन है, इसको हटाना है। तो ये देखिए, इसको एयर क्वेश्चन कहते हैं हेडफोन का, ये मार्केट में मिलता है। ये देखिए, इसको यहाँ पे जो स्क्रू है इसको भी हम हटा देंगे। इस टाइप का स्क्रू ड्राइवर चाहिए। तो इसको ओपन करूँगा मैं यहाँ पे। तो ये हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे बैटरी भी दिख रहा है। तो हो सकता है इसमें एक ही बैटरी हो जो यहाँ पे है अब, और हो सकता है इसमें दो बैटरी हो, ठीक है, जो एक में यहाँ पे भी हो सकता है, दूसरे में। तो एक खोलने के बाद ही पता चलेगा। तो अभी मैं क्या करूँगा, सबसे पहले तो यहाँ पे इसका जो स्पीकर है, स्पीकर का कॉन्टिन्यूटी टेस्ट करूँगा। इससे पता चल जाएगा कि ये स्पीकर सही है या नहीं। तो मैं मल्टीमीटर में कॉन्टिन्यूटी मोड में रख के स्पीकर को टेस्ट करूँगा। तो नॉर्मल मैं टेस्ट कर रहा हूँ एक बारी। यहाँ पे आप देख सकते हो एक कुछ वैल्यू यहाँ पे दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे परफेक्ट वैल्यू नहीं आएगा, ठीक है। यहाँ पे एक चीज़ करना होगा, वो है एक साइड का जो स्पीकर है, स्पीकर का एक वायर खोल देना है यहाँ पे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे रिमूव कर दूंगा, एक वायर को रिमूव करूँगा। तो यहाँ से एक वायर मैं हटा दिया हूँ।
तो अभी मैं स्पीकर का कंटिन्यूटी टेस्ट करूँगा, ठीक है। तो अभी परफेक्ट वैल्यू आएगा, क्योंकि हो सकता है कि अंदर से वायर जुड़ा हुआ हो तो उस टाइम कंटिन्यूटी मिलता है, ठीक है। यहाँ पे जो आएगा वो आएगा सही वैल्यू। तो यहाँ पे वैल्यू आ रहा है, मतलब अपना जो स्पीकर है वो सही है। तो स्पीकर सही है। तो यहाँ पे मैं खोल लिया हूँ, तो बैटरी को भी टेस्ट कर लूँगा। तो स्पीकर सही है, तो इसका मतलब है कि या तो इसका सर्किट में प्रॉब्लम होगा या तो वायर में प्रॉब्लम होगा। तो यहाँ पे मैं खोल लिया हूँ, तो बैटरी का भी मैं वोल्टेज को टेस्ट कर लूँगा। यहाँ पे आप देख सकते हो ये बैटरी का जो दो वायर है, काला और लाल वाला, इसके ऊपर हीट सिंक ट्यूब लगा हुआ है। तो इसको थोड़ा सा हटा के यहाँ पे वोल्टेज को मेजर करना है। तो एक बारी मेजर कर लूँगा, इसका कंडीशन क्या है वो भी पता चल जाएगा यहाँ से, ठीक है। तो अभी मैं इसका वोल्टेज को टेस्ट करूँगा। तो यहाँ पे वोल्टेज को टेस्ट करने के लिए मैं 20 वोल्ट में लगा दिया यहाँ पे डीसी में। अभी देखिए, तो यहाँ पे जो वैल्यू आ रहा है वो है यहाँ पे 4.1 दिखा रहा है। मतलब यहाँ पे ये जो पॉलीमर बैटरी है तो ये सही है, ठीक है। ये जो बैटरी होता है इसको लिथियम पॉलीमर कहते हैं। बहुत लोग इसको लिथियम आयन कहेंगे, तो ये लिथियम आयन नहीं है, लिथियम पॉलीमर है, ठीक है। तो ये सही है यहाँ पे। तो इसका मतलब ये जो लाल वाला जो वायर है इसमें फॉल्ट हो सकता है या तो सर्किट में। तो सर्किट को टेस्ट करने के लिए दूसरा वाला जो स्पीकर है उसको भी ओपन करना होगा। उससे पहले ये जो ओपन किया था ये वाला वायर, इसको सोल्डर करके मैं जोड़ दूंगा, ठीक है। तो इसको मैं सोल्डर कर लिया हूँ। अभी सिंपली यहाँ पे लगा के रखूँगा। यहाँ पे स्क्रू लगाने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बाद में खोलना हो सकता है। अभी ये दूसरा वाला जो है इसको ओपन करूँगा। तो इसको मैं ओपन कर लिया हूँ। यहाँ पे सर्किट आपको नज़र आ रहा है। तो ये जो सर्किट है, सर्किट में 2 स्क्रू यहाँ पे लगा हुआ है, तो 2 स्क्रू मैं यहाँ पे खोल लूँगा। तो यहाँ पे चिमटा से इसको निकालना होगा। तो ये देखिए ये हो गया, ठीक है। तो अभी यहाँ पे जो माइक है यहाँ पे लगा हुआ है, तो इसको धीरे से निकालना होगा। ये माइक, छोटा सा माइक है। तो ये हो गया। तो इस साइड में बैटरी नहीं है, ठीक है। तो इसका मतलब बैटरी एक ही साइड में है, तो और एक ही बैटरी है। तो ये है छोटा सा जो माइक है, माइक्रोफोन, ठीक है। तो अभी ये जो वायर है, ये लाल वाला वायर, इसको टेस्ट करने के लिए हमें क्या करना है, इस साइड से कंटिन्यूटी टेस्ट करेंगे तो पता चल जाएगा कि ये जो वायर है ये सही है कि नहीं है। तो स्पीकर का कंटिन्यूटी यहाँ से हम टेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हो आप, ये जो सर्किट का ये यहाँ पे ये R+R- L+L- करके लिखा है। तो यहाँ पे ऑडियो का R और L यहाँ पे है, ठीक है। तो यहाँ से मैं क्या किया, जो L वाला साइड है उसका जो सिलिकॉन है वो हटा दिया। ये सिलिकॉन का है, ठीक है, वाइड वाला जो है। तो यहाँ से एक वायर को निकालना होगा। तो ये एक वायर मैं निकाल दिया, सर्किट से अलग कर दिया। एक वायर है, ये देखिए, यहाँ से ये वाला वायर जो है ये निकाल दिया मैंने, ये वाला, ठीक है। अभी इन दोनों वायर को
वायर से हम क्या करेंगे, कंटिन्यूटी को टेस्ट करेंगे यहाँ से, ये वाला और ये वाला। तो यहाँ से कंटिन्यूटी टेस्ट करके अगर कंटिन्यूटी मिलता है तो अपना जो रेड वाला वायर है वो सही है और सर्किट में कोई फॉल्ट आएगा। और अगर कंटिन्यूटी ना मिले तो सर्किट ओके है, अपना वायर जो है रेड वायर वो ख़राब होगा। तो यहाँ पे देखिए ये कंटिन्यूटी यहाँ पे नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो मैं अच्छे से दिखा रहा हूँ, तो यहाँ पे कंटिन्यूटी नहीं है, ठीक है। ये और एक बात मैं दिख रहा हूँ यहाँ पे, तो कंटिन्यूटी यहाँ पे नहीं है। तो इसका मतलब है कि ये जो रेड वायर है यही अपना जो है ख़राब है, ठीक है। तो रेड वायर को हमें निकालना होगा यहाँ से। तो अभी मैं क्या करूँगा, इसको निकाल लूँगा। अभी एक चीज़ मैं बता दूं, अगर ये यहाँ पे तो रेड वायर ख़राब है, हो सकता है आपके पास जो हेडफोन आए रिपेयर को उसमें सर्किट में अगर फॉल्ट आए तो आप क्या करोगे। देखिए यहाँ पे ये जो 4 पॉइंट आप देख रहे हो यहाँ पे, ये है ऑडियो आउटपुट का, ठीक है, मतलब आर आउटपुट एल आउटपुट। इसके ठीक ऊपर यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ रेजिस्टेंट और कैपेसिटर यहाँ पे एसएमडी में है। तो इनमें फॉल्ट आता है, ठीक है। नॉर्मली ये आउटपुट के साथ मतलब कनेक्टेड है, ठीक है। तो यहाँ पे अपना फॉल्ट जो होता है यहाँ पे होता है, तो इसको आपको चेक करना है। और ये होता है इसका मेन आईसी। मेन आईसी अगर ख़राब होगा तो आपका ये पूरा सर्किट ही ख़राब हो जाएगा और डेड हो जाएगा, आपका नया सर्किट तब लगाना होगा, ठीक है। और एक चीज़ मैं बता दूं, जब भी सर्किट को आप टेस्ट करोगे कोई भी सर्किट, तो उसका ट्रैक को अब देख के उसको चेक कीजिए। जैसे कि यहाँ पे मैं ट्रैक को चेक किया तो यहाँ पे पता चल गया कि ये जो अपना ऑक्स का जो कनेक्टर है यहाँ पे सॉकेट है, ये इसका काम है कि एक्सटर्नल कोई भी आप स्पीकर यहाँ पे लगा सकते हो। मतलब उस टाइम एक्सटर्नल स्पीकर में भी सॉन्ग्स प्ले हो जाएगा और ये बूट का जो हेडफोन है इसका स्पीकर में भी सॉन्ग्स प्ले होगा, ठीक है, एक ही साथ में। तो एक साथ इसके साथ आप चला सकते हो वो भी, ठीक है। अच्छा, तो अभी इतना हो गया। तो मैं अभी क्या करूँगा, इसका जो रेड वायर है इसको ओपन कर लूँगा। यहाँ के 2 स्क्रू है, इसको खोलने के लिए 2 अलग टाइप का स्क्रू ड्राइवर चाहिए। यहाँ पे ये देखिए, ये स्क्रू ड्राइवर सेट जो आप देख रहे हो, अगर आप मोबाइल रिपेयरिंग करते हो या छोटे मोटे जो अपना ब्लूटूथ का किट ये सब रिपेयर करते हो, तो इस प्रकार का एक किट आप मतलब टूल्स आप खरीद सकते हो, स्क्रू ड्राइवर सेट, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो किस प्रकार का स्क्रू ड्राइवर है। नॉर्मली मार्केट में इस प्रकार का स्क्रू ड्राइवर आपको नहीं मिलेगा। इस प्रकार का आप स्क्रू ड्राइवर सेट खरीद लीजिए एक साइड में, एक साथ। तो ऑनलाइन भी मिल जाएगा इस प्रकार का, आप ऑफलाइन भी खरीद सकते हो। ऑफलाइन ही खरीदोगे तो अच्छा है, 150 से 200 रुपये में मिल जाएगा, ठीक है। तो इसमें इस प्रकार का स्क्रू ड्राइवर चाहिए, तो मैं इसको सेट कर रहा हूँ यहाँ पे। तो इससे मैं स्क्रू को खोल लूँगा अभी। तो ये बहुत ही टाइट होता है। तो इस प्रकार का स्क्रू है, आप देख सकते हो। तो अभी मैं ये जो वायर है रेड वायर, यहाँ पे हल्का करके एक गाम यहाँ पे यूज़ करते हैं वो लोग, ठीक है, उससे लगा हुआ होता है, ठीक है। अभी दूसरा जो साइड है यहाँ से भी इसको निकालना होगा। तो मैं क्या करूँगा, इसके अंदर यहाँ पे कुछ स्क्रू लगा हुआ है वो पूरा निकाल लेना होगा यहाँ पे, ठीक है।
तो ये भी हो गया यहाँ पे। तो इसको धीरे से निकाल लेना है। यहाँ पे ये हो गया, ठीक है। अभी ये जो वायर है इसको मैं निकालूंगा, तो यहाँ पे मुझे दिख गया, ठीक है। यहाँ पे जो वायर है यहाँ पे टूट चुका है। एक्चुअली क्या होता है, जब असेंबलिंग होता है उस टाइम अगर ध्यान से असेंबलिंग अगर आप नहीं करोगे तो स्क्रू जो है वो वायर के ऊपर आ जाएगा। तो यहाँ पे वही आया था। इसके लिए यहाँ पे क्या करना है, ये वायर पूरा बदलना ही सही है यहाँ पे। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक परमानेंट सॉल्यूशन मैं यहाँ पे देने वाला हूँ। देखिए यहाँ पे मोटर का वायर मैं यूज़ कर रहा हूँ, ये है हीट सिंक ट्यूब, ठीक है। और ये इसके अंदर मैं यूज़ कर रहा हूँ मोटर का वायर, ठीक है। ये कोयल का जो वायर होता है ना, मोटर कोयल वाइंडिंग करने के लिए जो यूज़ होता है, तो 34 या 36 नंबर का वायर यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो इसका प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा पड़ सकता है। आप कस्टमर के साथ आप बात कर लो कि परमानेंट सॉल्यूशन चाहिए या नॉर्मल सॉल्यूशन, ठीक है। उस हिसाब से आप सॉल्यूशन दे सकते हो, ठीक है। तो अभी इसको असेंबलिंग करना है, जिस प्रकार से आपने खोले थे उसी प्रकार से खोलना है और सड़ी लगाना है। तो मैं जिस प्रकार से खोला था यहाँ पे उसी प्रकार से लगा लिया हूँ। अभी यहाँ पे सोल्डरिंग भी कर चुका हूँ, आप देख सकते हो। यहाँ पे भी आप देख सकते हो ये सोल्डरिंग कर लिया हूँ। तो सारे जो है वो है आपका कॉयल वाला जो वायर है वो वायर है, ठीक है। यहाँ पे स्क्रू भी मैं लगा लिया हूँ यहाँ पे। अभी क्वेश्चन जो है उसको लगाने का एक सही तरीका मैं दिखा रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे काटा हुआ एक एरिया है ना, यहाँ पे हल्का सा यहाँ इस प्रकार से डाल देना है, ठीक है। अभी धीरे धीरे से घुमाना है इस प्रकार से, ये देखिए, ये धीरे धीरे से घुमाना है, ये ऑटोमेटिकली इसके अंदर चला जाएगा। ये देखिए ऑटोमेटिकली इसके अंदर जा रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आप लगा सकते हो। और क्वेश्चन अगर ख़राब हो जाए कोई कारण से तो आप उसको मार्केट में वो भी मिलता है, ज़्यादा पैसा उसमें लगता नहीं है। तो लगाने के बाद इस तरह से आपको चेक करना है कि ये सही है कि नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये बूटरॉक्स 400 लिखा हुआ आ रहा है, ब्लूटूथ ऑन किया तो अभी मैं इसमें फिर से गाना प्ले करके चेक कर लूँगा कि ये सही हो चुका है या नहीं। तो अभी आपको पता चल रहा है कि साउंड थोड़ा ज़्यादा है क्योंकि दोनों स्पीकर ही यहाँ पे दोनों स्पीकर ही चल रहा है, ठीक है। ये मैं हाथ रख के भी, यहाँ पे मैं हाथ रख के भी चेक कर रहा हूँ, ये देख सकते हो आप। मतलब यहाँ पे अपना जो हेडफोन है, ब्लूटूथ हेडफोन, वो सही हो चुका है, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको कोई भी ब्लूटूथ हेडफोन, मतलब सिर्फ बूट का ही नहीं, कोई भी कंपनी का ब्लूटूथ हेडफोन रिपेयर कर सकते हो। तो आशा करता हूँ कि आज के इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आज का वीडियो पसंद आए हैं और कुछ सीखने को मिला देन वीडियो को ज़रूर से ज़रूर आप लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर करें। कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि नया वीडियो का नोटिफिकेशन को जल्द से जल्द मिल सके। मैं मिलूँगा नेक्स्ट कोई अच्छा टॉपिक लेके नया वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग, स्टे ट्यून्ड, स्टे क्रिएटिव, थैंक यू।